दोस्तों, यदि आपके घुटनों में कट कट की आवाज आ रही है चलते वक्त और दर्द हो रहा है घुटनों में, सीढ़ियों में चलते वक्त अभी कट कट की आवाज और सीढ़ियों पे आप नहीं चढ़ पा रहे रास्ते में चलते हुए, तो आपको एक ऐसी जबरदस्त एक्सरसाइज बताऊंगा। वो आपके घर पर एक्सरसाइज करोगे तो उससे काफी रिलीफ मिलेगा। आप ये एक्सरसाइज कंटिन्यू करनी है आपको, तो आपकी कट कट की आवाज भी खत्म हो जाएगी और जो दर्द हो रहा है घुटनों में वो भी खत्म हो जाएगा। तो आपको एक्सरसाइज कैसे करनी है? 1 2 3 4 5 6। उसके बाद ये इसमें दोनों में हो रहा है तो दोनों में, एक में हो रहा है तो एक में। 1 2 3 4 5 6 ऐसे 20-25 स्टेप करें। ये एक स्टेप हो गया। ऐसे ही 20-25 स्टेप करें सुबह शाम। 1 2 3